अगर अस्थमा में बार बार खांसी करके परेशान हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा बलगम निकल रहा है, तो ये समय आपके लिए बहुत सही है क्योंकि इस समय मार्केट में असली गुड़ आ रहा है। सर्दियों का मौसम आ चुका है, गुड़ मार्केट में है। सभी बुजुर्गों ने बताया है गुड़ बहुत फायदेमंद है और अस्थमा में भी ये बहुत फायदेमंद है क्योंकि ये आपके शरीर में जमा हुए बलगम को पिघलाकर बाहर निकाल देता है। दूसरा, ये आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग बनाता है। तीसरा, ये आपके फेफड़ों की बिल्कुल सफाई कर देता है, जो भी बलगम है उसको दूर करता है। चौथा, आपके गले में जो खराश है उसको ख़त्म करने का काम करता है। तो गुड़ आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। किस तरीके से फ़ायदेमंद है ये मैंने अपनी एक प्रॉपर वीडियो में बताया है। उस वीडियो को आप नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक कर देख सकते हैं।